When I think of all the stupid things I've done to mess this up. तो गाइस हमारा प्रोडक्ट फाइनली आ चुका है। तो इसको हम देखते हैं अनबॉक्सिंग करके कैसा है और कैसा नहीं है। तो हम बहुत एक्साइटेड है। I found myself in the shadows. फाइनली दिखने में तो काफी अच्छा लग रहा है हमारा साउंड बार। तो मेरी ये एक्चुअली उठने में भी बहुत भारी था। अफजल ने मेरी पूरी मदद की। अफजल बता कितना भारी था? हम मालूम है, तेरे बाप को मत सिखा, चल। काफी एक्साइटेड हूँ मैं इसको देखने के लिए यार। गाइस ये मेरा न्यू साउंड बार है। इसको मतलब मैं इसका स्ट्रोक बहुत दिन से देख रहा था, बट इस टाइप का मुझे कोई मिल नहीं रहा था मेरे बजट में। तो फाइनली मुझे मेरे बजट में मिला और मैं इसको देख रहा हूँ। वाओ, ये देखो कितना सेक्सी है यार दिखने में। गाइस इसको देख सकते हो आप यार, दिखने में काफी अच्छा लग रहा है यार। ये इसका कलर भी देखो कितना प्यारा है। और इसके साथ देखते हैं कि ये रिमोट भी आया हुआ है और एक इसके साथ ये ऑक्स की केबल वायर। और इसका वूफर चेक करते हैं कैसा होगा। गाइस तो ये देखो इसका ये वूफर है, देख सकते हो आप। दिखने में काफी प्यारा और सेक्सी लग रहा है, बट मुझे लगता नहीं गाइस लास्ट में आप इसका जो रेट सुनोगे ना, सीरियसली काफी, मैं तो काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ। इसकी जो रेट है ना आप सुनोगे ना तो पागल हो जाओगे। मैंने सोचा नहीं था कि इतना सस्ता मुझे वूफर, वो भी साउंड बार मिल सकता है, वो भी इतना अच्छा क्वालिटी का। तो गाइस देख लेते हैं। सबसे पहले तो अपन बात कर लेते हैं साउंड क्वालिटी की और इसके फीचर्स की। तो अपन चेक करते हैं, अनबॉक्सिंग करते हैं। प्योर साउंड 102 साउंड बार विद वायरलेस वूफर। ठीक है गाइस, तो अपन इसको ओपन करते हैं, देखते हैं इसके अंदर क्या क्या चीज है। प्योर साउंड कंट्रोल है, वायरलेस विद वूफर है। तो आइए पहले सबसे पहले मैं आपको अपना स्टूडियो दिखा देता हूँ, क्योंकि हमने आज ही में कल ही में इतना सारा सामान हमने बाय किया है। मतलब पूरा दिन हम 2 दिन से घूम ही रहे हैं। अफजल को भी बता, अफजल से आप मिलिए। अफजल तो बता अपन कल से कितना घूम रहे हो और अपन कहाँ रहे। तो सिर्फ हमारा 2 दिन में सिर्फ इतना सा सामान आ पाया है। जोर से बोल के बता भाई, उधर आवाज नहीं आ रही। अरे अभी तक इतना ही सामान आया है और लेने जाना है और क्या क्या जाना तो अभी कल अपन को क्या लेके आना है पता चला? कल अपन को अभी जाना है और वॉलपेपर वगैरह। अच्छा ठीक है। एक्चुअली क्या है, भूल जाता है, इसको बहुत बड़ी बीमारी, बच्चा है ना। ये भी देखो, ये अपना साउंड और ये हमारे 2 सिस्टम इधर लगे हुए हैं, आप देख सकते हो। और फिर हमारा सबसे बड़ा एक प्रोजेक्टर इधर भी है। मतलब ये हमारा टीवी हमने पहले से कनेक्ट करके चला रहे हैं। ठीक है, तो अभी हम इसको कनेक्ट कर लेते हैं, देखते हैं इसका साउंड क्या है। ठीक है, स्टूडियो तो आपने देख लिया होगा, फिर भी 1-2 दिन में ये रेडी हो जाएगा। ठीक है, तो अब इसको कनेक्ट करते हैं। तो इसको कहाँ पे लगाए दीपक भाई? क्या लगता है? अबे जल्दी बोल। अभी तो चेक कर लेते हैं, बाद में डिसाइड करते हैं यार। तो अभी तो हम चेक कर लेते हैं, जस्ट लाइक इसको टीवी के पास ही लगा दें। ओके श्योर। मैं काफी एक्साइटेड हूँ उसको देखने के लिए। इसका साउंड क्या रहा है? पिछले 2 दिन से तड़प रहा हूँ मैं इसके लिए। वाओ, देखते हैं इसमें गाइस कितनी प्यारी लाइटिंग आ रही है यार इसके अंदर यार। मैं कब से पागल था इसको देखने के लिए। Shake my head, it breaks my heart. ठीक है, तो ये हमारा इसके अंदर लाइट आ गई और ये हमारा वूफर। चलो हम इसको भी लगा लेते हैं। गाइस देखो इतना प्यारा सिस्टम आप सोच भी नहीं सकते कितने। लास्ट में आपको मैं प्राइस बताऊंगा इसकी, डोंट वरी। यार फोन से ही कनेक्ट करेंगे यार, ब्लूटूथ से। सबसे पहले हम इसके अंदर ब्लूटूथ कनेक्ट करते हैं फोन का। Where is my fucking phone? भाई तेरे फोन से ही बना रहा हूँ मैं। अरे यार मैं भूल गया, मेरे फोन से ही ये वीडियो बना रहा हूं। कोई नहीं, मेरे फोन से कर ले, मेरे फोन से कर ले। ठीक है, हम दीपक के फोन से कनेक्ट करते हैं। दीपक तेरा फोन का? मेरा फोन वो देयर ग्रीन वाला है ब्रो, ग्रीन वाला है। सॉरी यार, ये मेरा माइंड ही काम नहीं कर रहा, मैं इतना ज्यादा खुश हूं आज। हाँ ये रहा। पता नहीं यार इसका भी किस कलर का फोन रखता है यार।
यही है ना इसका 6811 BT। I don't know. No, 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 no. I made this bed on my own. Bed on my own. 102 करके कुछ ऐसा आ रहा होगा. ऑलराइट, मैंने इसको अनपेयर कर दिया गाइस। Bed on my own. Bed on my own. I made this bed on प्रॉब्लम वही है यार, पता नहीं इसके अंदर सेल नहीं है और हम जाके इधर ब्लूटूथ कनेक्ट कर रहे हैं गाइस। फाइनली अब हमारा ब्लूटूथ कनेक्ट। Power on. Get ready to go to the future. भाई ये चालू हो गया। तो हम दीपक भाई का यहाँ पे फोन कनेक्ट करने वाले प्योर साउंड 102 से। चलो भाई कनेक्ट भी हो चुका है शायद। ये पैर You are now connected to your Pure Sound 102. अब मैं क्वालिटी बता दूंगा भाई कैसी आ रही है, दिलवा भी दूंगा, पर टी मार्ट के बाजू से नहीं, यारी रोड से। Fall apart. इंफिनिटी मॉल में विजय सेल से। ये देखो इसके अंदर चलो सो बजे देखो। हे गाइस, तो आपने देखा कितना साउंड आ रहा था। तो फाइनली मैं हूँ न्यूयॉर्क में। अरे नहीं, न्यूयॉर्क में पीछे न्यूयॉर्क चल रहा है, तो आपको पता है मुझे जाना है। अभी मैं ज्यादा नहीं बोलूंगा, मेरा दोस्त सामने खड़ा हुआ है, मुझे चप्पल मारेगा। मैं इसके रेट बताता हूँ। सबसे पहले मैं गया था क्रोमा में, भाई मुझे वहां पर बहुत काफी महंगे मिल रहे थे, ठीक है। फिर मैं गया विजय सेल्स में, तो विजय सेल्स में मुझे ये दिख रहा था 9000 का, बट वहां पे कुछ ऑफर चल रहा था, तो फिर उन्होंने मुझे ये 6000 में दिया, ठीक है। तो वहीं से मैंने ये वाला टीवी, हाँ गाइस मैं देखो न्यूयॉर्क में हूँ, हाँ सॉरी, ये टीवी मैंने वहीं से खरीदी थी, ठीक है। तो जब मैंने टीवी खरीदी थी ना, तो मुझे कुछ वाउचर्स मिले हुए थे, तो उन्होंने बोला है 6000 का था, तो मुझे उन्होंने 5440 रुपीज में दिया। वो इसलिए क्योंकि कुछ रिडीम कोड्स वगैरह थे मेरे, कुछ कॉइन्स वगैरह थे, तो वो सब मिला के उन्होंने मुझे ओनली 5040 रुपीज में दिया। तो सीरियसली इसका साउंड क्वालिटी इतना जबरदस्त है ना, सीरियसली, तो आप देखोगे ना तो आपको मजा आ जाएगा, मतलब, ठीक है। तो आपको ये लेना कहाँ से, मैं इसका लिंक बायो में मेंशन कर दूंगा। इंफिनिटी मॉल, अंधेरी वेस्ट, विजय सेल्स। तो ये आई थिंक लास्ट पीस था वहां पर, बाकी आप जाके चेक कर सकते हो, आपको भी मिल सकता है। मिल गया तो बेस्ट ऑफ। हाय गाइस, मैं देखो न्यूयॉर्क में हूँ। चालू करते हैं। अरे बस से खराब करेगा क्या उसको? रात की 11 टाइम है तुम्हारे लोग का। एक काम कर, उसको सीधा कर और डाल ले इधर